क्या सच में हम किसी भी कार के साइलेंसर में इस लिक्विड को लगाते हैं तो कार के साइलेंसर से आग निकलने लगेगी। लेकिन इस लड़के को इस वीडियो पर जरा सा भी विश्वास नहीं होता है, तो यह भी इस लिक्विड को ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगा लेता है और इसे अनबॉक्स कर लेता है। फिर सबसे पहले तो हाथ में ग्लव्स पहनकर उस लिक्विड को अपनी गाड़ी के साइलेंसर में लगा देता है। तो क्या सच में इसकी कार के साइलेंसर में से भी आग निकलेगी या नहीं, वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीजें रखी जाएं, एक तरफ पानी और दूसरी तरफ दारू, तो आप किसको पीना पसंद करोगे? मेरी तरफ पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और जैसे ही इसने अपनी कार को स्टार्ट किया तो सच में इसमें से आग निकल